بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم ألف سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون. فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين. صدق اللہ العظیم. محترم سامعین کرام اور محترم ناظرین، ابھی آپ لوگوں کے سامنے سورۃ العنکبوت کی 2 آیات کی تلاوت کی گئی ہے، آیت نمبر 14 اور 15. اس سے پہلے 13 آیات کے درس مکمل کیے تھے، جس میں اللہ تبارک و تعالی تمام مسلمانوں کو وارن کر دیے تھے کہ ابھی آزمائش سے دوچار ہونا پڑے گا، اللہ کی مدد آئے گی لیکن اس میں ابھی وقت ہے، پہلے آزمائش کا مرحلہ پورا ہوگا اس کے بعد اللہ کی مدد آئے گی. یعنی یہ تمام ہی رسولوں کی سنت رہی ہے کہ آزمائش پہلے آتی ہے پھر مدد آتی ہے، بنا آزمائش کے مدد نہیں آتی. پہلے آزمائش کیوں آتی ہے؟ تاکہ کھرا کھوٹا کی پہچان ہو سکے. تو اب اللہ تبارک و تعالی اس کے لیے 1-2 اگزامپل بھی دے رہے ہیں. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ، اور یقیناً ہم نے بھیجا تھا نوح کو، علاقوں میں ہی ان کی قوم کی طرف، فَلَبِثَ فِيهِمْ، تو وہ ٹھہرے رہے اپنے قوم کے درمیان، الف سنتن، 1000 سال تک، اِلَّا 50 عاما، سوائے 50 سال کے. یعنی 1000 سال تک ٹھہرے رہے، اس میں سے 50 کم، یعنی 950 سال. اب اوپر جو 13 آیات میں بات ہوئی تھی کہ ان لوگوں کو جو آزمائش آئی تھی، تو یہ سورہ سمجھے کہ سورہ عنکبوت جو نازل ہوئی ہے یہ 4 یا 5 نبوی میں نازل ہوئی ہے. یعنی ابھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہ رسول بنے یا اعلان کیے ہوئے 4-5 سال ہوئے تھے. تو سمجھے کہ 3 سال تو صرف زبانی کلامی اذیت دیتے تھے، 4th سال سے یہ لوگ جو ہے ہاتھ ڈالنا شروع کر دیے تھے. تو سمجھے کہ فزیکل ٹارچر جو ہے ابھی اس کے اسٹارٹ ہوئے 1 ہی سال ہوا تھا. یعنی بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کوئی مار رہا ہے، تو خباب بن ارد کو کوئی ستا رہا تھا، کوئی کسی کو ستا رہا. یہ جو پورا ایک جو ہے مکے میں ایک طوفان برپا ہو گیا تھا جس کی وجہ سے 590 میں لوگ ہجرت کر کے حبشہ چلے گئے، تو یہ 4th سے لے کر 5ویں یعنی 4th سال سے اسٹارٹ ہوا تھا. تو اسی میں تھوڑے سے جو ہے آہو فغا ہونا شروع ہو گیا، اللہ کی مدد کب آئے گی، 6 مہینہ ہو گئے، سال بھر ہو گئے. تو اللہ تعالیٰ نے وارن کر دیا کہ نہیں، آزمائش آئے گی. اب اس کے کمپریزن میں اللہ تعالیٰ نوح علیہ السلام کے موقع پیش کر رہا ہے کہ بھائی وہ تو 1000 سال میں صرف 50 کم 950 سال تک دعوت کا کام کیے ہیں، اس کے بعد اللہ کی مدد آئی ہے. تو آپ لوگوں کو تو 950 سال بھی نہیں ہوئے، تو کیا ہے، صبر کیجئے اور جھیلیے جو کچھ بھی ہوگا، لیکن یہ ہے کہ مدد آئے گی تو اپنے وقت پہ آئے گی. تو اور یہ سمجھے قرآن میں واحد جگہ ہے جہاں پر نوح علیہ السلام کتنے سال تک دعوت کا کام کیے ہیں وہ بیان کیا گیا، کیونکہ یہاں پہ ضرورت تھی کمپریزن دینا تھا. کبھی تو سمجھے کہ اگر اپنے لینگویج میں بات کی جائے تو کہا جائے گا کہ ابھی تو جمعہ 8 دن ہوا، یعنی 950 سال کے مقابلے میں 4-5 سال کیا ہے، جمعہ 8 دن. تو وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ فَلَبِثَ فِيهِمْ أَلْفَ سَنَةٍ إِلَّا 50 عَامًا فَأَخَذَهُمُ الطُّوفَانُ وَهُمْ ظَالِمُونَ، بس انہیں پکڑ لیا طوفان نے، درا لے کے وہ لوگ ظالم تھے. تو یہ 950 سال کے بعد جو ہے ظالموں کی پکڑ ہوئی ہے، 950 سال تک ان لوگوں کو مہلت دی گئی توبہ کی، استغفار کی. فَأَنْجَيْنَا ہو، بس ہم نے انہیں بچا لیا، وَأَصْحَابَ السَّفِينَةِ، اور جو کوئی بھی سوار ہو گیا کشتی میں انہیں بچا لیا، یعنی اہل ایمان کو. وَجَعَلْنَاهَا آیَةً لِّلْعَالَمِينَ، اور ہم نے بنا دیا اس کشتی کو تمام جہان والوں کے لیے ایک نشانی. تو اس زمانے میں سمجھے کشتی گم بھی ہو گئی تو یہ ایک نشانی تھی. نشانی اس لحاظ سے تھی کہ ان کے جو ہے قصے کہانیاں ہر قوم میں جو منتقل ہوتے چلے گئے، کیونکہ وہیں سے نسل چلی، تو وہ اپنے بچوں کو سناتے گئے کہ ہم لوگ کشتی میں بچے تھے، ہم لوگ طوفان سے بچے تھے، کیسے بچے تھے، سب کیسے ڈوب گئے. تو وہ زبانی کلامی جو ہے جیسے الف لیلہ کیسے جو منتقل ہوتا رہتا ہے، تو ویسے ہی جو ہے تو وہ ایک نشانی تھی، کشتی میں بچے، کشتی میں بچے، کشتی میں بچے، اللہ نے بچایا، سب کو ڈبا دیا. اب قرب قیامت میں جو ہے ہو سکتا ہے کہ یہ کشتی بھی جو ہے نمودار ہو جائے، کہیں جو برف کے اندر جو ہے وہ محفوظ ہو. وَإِبْرَاهِيمَ إِذْ قَالَ لِقَوْمِهِ،
अब नूह अलैहिस्सलाम की बात ठीक है, वो 950 साल तो होते हैं, समझिए एक एक्सट्रीम मामला है। तो दूसरी मिसाल ले लो जिससे तुम लोग बहुत अच्छी तरह वाकिफ़ हो, बल्कि जिनका दीन ही टूटा फूटा शक्ल में जो है यहाँ पर मक्के में है, जिसको कुरैश वाले भी जानते हैं और सहाबा किराम भी जानते हैं, तो वो भी तो कम से कम जो है 100 साल तक तो समझिए कि वहाँ खिदमत किए हैं अपने इराक में, फिर हिजरत करके आए हैं, उनकी भी उम्र समझिए कि 125 साल के करीब तो है, तो फिर उनको बाद में मदद आई है, इतने आसानी से तो नहीं आए हैं। तो वह इब्राहिम, और याद कीजिए इब्राहिम को, इस क़ाल लिक़ौमी, जब उन्होंने कहा अपनी कौम से, उबुदुल्ला, बंदगी करो अल्लाह की, वत्तकू, और उससे डरो, ज़ालिकुम खैरुल लकुम, ये तुम्हारे लिए बेहतर है, इन कुंतुम तालमून, अगर तुम लोगों को हकीकत का इल्म है, इन्नमा ताबुदून मिन दूनिल्लाह औसाना, अब बेशक तुम लोग जिनकी भी इबादत करते हो अल्लाह को छोड़ करके, वो सब बुत हैं, माबूद नहीं हैं, वो बुत हैं, वतख्लुकून इफ़का, और तुम लोगों ने खुद से गढ़ लिया उसको, उनका कोई अपना ओरिजिन नहीं है, तुमने बना लिया है और उनको पावर दे दिया है। इनल्लज़ीना ताबुदून मिन दूनिल्लाह, बेशक जिनको तुम लोग पुकारते हो अल्लाह को छोड़ करके, ला यमलिकून लकुम रिज़्क़न, वो इख्तियार नहीं रखते तुम्हारे लिए कुछ भी रिस्क का, तो फबतगू इंदल्लाह रिस्क, तो तुम लोग तलाश करो अल्लाह के पास अपना रिस्क, वाबुदू, और उसी की बंदगी करो, वश्कुरूलह, और उसी का शुक्रिया अदा करो, इलैहि तुरजऊन, और उसी की तरफ लौट करके तुम लोगों को जाना है। तो ये अल्लाह ताला ने बताया कि ये जो तुम जितने भी देवी देवता बनाए हुए हो, इनकी कोई ओरिजिन नहीं है, तुम लोग खुद से बनाए हो, पावर दिए हो, आपने तरफ से गढ़ लिया हो, ये पानी बरसाने का है, ये आग बुझाने का है, ये बेटा देने का है, ये मुसीबत दूर करने, ये सब अपने तरफ से, और ये रोज़ी देता है, ये देता है, अल्लाह ताला के इनके पास कोई अख्तियार नहीं रोज़ी वगैरह के तरह, रोज़ी का अख्तियार अल्लाह के पास है, तो जिसके पास है उससे मांगो, उसका एक कंडीशन है कि हम ही से मांगो तो हम देंगे, और हमारे साथ किसी और से भी मांगोगे तो हम नहीं देंगे। अब अल्लाह तबारक व ताला ने दो मिसाल दे दिए अजीम रसूलों की, सहाबा किराम को, कि देखिए ये लोग भी दावत का काम किए, इनको भी सताया गया, इनको भी टॉर्चर किया गया, यहाँ तक कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आग में फेंक दिया गया, तो लेकिन एक वक्त आया तब जा कर के मदद आई, तो मदद आएगी लेकिन अपने टाइम से आएगी। अब अल्लाह तबारक व ताला थोड़ा कुरैश वालों को भी, वइन तुकज़्ज़बू फ़क़द कज़्ज़बा उममुन मिन क़ब्लिकुम, और ऐ कुरैश वालों, अगर तुम लोगों ने झुटलाया है तो फ़क़द कज़्ज़बा उममुन मिन क़ब्लिकुम, तो तुमसे पहले जो कौमें थी उन्होंने भी झुटलाया था, तो उनका क्या अंजाम हुआ तुमको मालूम है, कौम आद ने भी झुटलाया, कौम समूद ने भी झुटलाया, कौम मदियन ने भी झुटलाया, लेकिन झुटलाना इतना आसान नहीं हुआ, बहुत महंगा पड़ गया, पूरी पूरी कौम सफाया हो गई, आ तुम भी वही जुर्म कर रहे हो, तो रसूल को झुटलाना दुनिया का सबसे बड़ा क्राइम है, यह ऐसा क्राइम है कि अल्लाह ताला सफ़े हस्ती से मिटा देता है, तो ये क्राइम मत करना। कहते ना, कैसे आप कोई देश में हैं तो किसी कोई भी गलती कर लीजिए, आपको 6 महीना, साल भर, 5 साल, 10 साल जेल हो, लेकिन अगर आप फौज में हैं, बगावत करेंगे तो आपको सूली दे दी जाएगी, भाई बगावत नहीं जो है हम बर्दाश्त करेंगे, देशद्रोही ये नहीं चलेगा, तो रहता ना, तो हर इसमें जो निज़ाम एक रहता, अल्लाह ताला ने भी कहा कि रसूलों के जो तकजीब हम बर्दाश्त नहीं करेंगे, क्योंकि वो हमारा मैसेंजर है, और उसको इनकार हमारा इनकार। अवमा अलर रसूल इल्ल बलागुल मुबीन, और रसूल पर नहीं है सिवाय ये कि ओपनली पहुंचा देना, खुल्लम खुल्ला, तो उसने खुल्लम खुल्ला दो दो चार की तरह पहुंचा दिए, अब उनकी जिम्मेदारी ख़त्म, अब हम तुमसे कैसे निपटेंगे ये तुमको बताएंगे। अब इन लोगों को एक ही शक था कि अल्लाह तबारक व ताला दोबारा कैसे ज़िंदा करेगा, ये पॉसिबल लगता ही नहीं है, क्योंकि इस्लाम का जितना भी फार्मूला है ये मरने के बाद है, ये अच्छा करो, ये बुराई से बचो, किस लिए कि वहाँ अच्छा मिलेगा, अब वो मरने के बाद जो है जी उठने का यकीन ही नहीं होता है, कैसे होगा। अवलम यरव कैफ युब्दिउल्लाहुल खल्क, क्या इन लोगों ने गौर नहीं किया कि अल्लाह तबारक व ताला ने कैसे इब्तिदा की तख्लीक की, सुमा यही दो, तो फिर दोबारा उसको जो है रिपीट कर देगा, तो जिस चीज़ को कोई भी चीज़ है फर्स्ट मरतबा बनाना जो है मुश्किल होता है। अगर आप जो है एक घर बनाते हैं और लोग कहते हैं कि बहुत अच्छा घर है, आप कोई बोला कि मैं घर तोड़ करके फिर बना दूंगा, कहा नहीं इम्पॉसिबल, बन ही नहीं सकता, अरे बेवकूफ़ मैं फ़र्स्ट मरतबा बनाया ईमान ने कहाँ, लेकिन दोबारा नहीं बना सकते, ये कैसे, ये तो मेरे बाएं हाथ का खेल हो गया, प्रैक्टिस भी हो गया। तो फर्स्ट मरतबा अगर कोई काम नहीं हो पा रहा है उसके बारे में क्लेम किया जाए कि मैं सेकंड ट्राई में कर दूंगा, तो डाउट हो सकता है,
लेकिन फर्स्ट मरतबा अगर कोई कर दिया है, अब तुम मान भी रहो कि हाँ आप ही ने किया है, अब वही कहे कि मैं इसको डिस्ट्रॉय करके फिर बना दूंगा, तुमका इम्पॉसिबल है, हो नहीं सकता, तुमसे बड़ा बेवकूफ़ कौन होगा। तो फर्स्ट मरतबा मानते हो कि तुमको अल्लाह ने पैदा किया है, हाँ ये तो मानते हैं, तो फिर तुमको मार के फिर पैदा कर देगा, नहीं होगा, अब तुमसे ज़्यादा बेवकूफ़ कौन हो सकता है। तो इन ज़ालिका अलल्लाह यसीर, बेशक ये मामला तो अल्लाह पे बहुत आसान है, ये तो दुनिया पे भी फिट होता है कि आसान हो जाता सेकंड टाइम में, थर्ड टाइम में। तो कुल सीरू फिल अर्ज़, तो आप कहिए कि थोड़ा ज़मीन में घूमो फिरो, थोड़ा जो है टूर वगैरह किया करो। फंज़ुरू कैफ़ बदल खल्क, अब देखो कि अल्लाह ताला ने कैसे तख्लीक की इब्तिदा की है। अब तुम गाँव खेड़े में रहते हो, चार पाँच चीज़ें दिखती रहती है, वही तुम थोड़ा घूमो तो हज़ारों तख्लीक आपको नज़र आएगी। आप अपने गाँव में पैदा हुए वहीं मर जाइए तो क्या पता चलेगा, 10-12 परिंदे आपको नज़र आ जाएंगे, 20-25 तरह के जानवर नज़र आ जाएंगे, आप 20-25 टाइप के लोग नज़र आ जाएंगे। लेकिन अगर आप दुनिया घूमेंगे तो पता चलेगा कि लाख किस्म के जो परिंदे हैं, लाखों किस्म के जानवर हैं, लाखों किस्म के इंसान हैं, लाखों किस्म के मखलूक हैं। तो फिर आपका जो विजन बड़ा होता चला जाएगा, इसको भी अल्लाह ने पैदा किया, इसको भी अल्लाह ने पैदा किया, इसको भी अल्लाह ने पैदा किया, तो फिर जो है जहन में वसत पैदा होते चले। तो अल्लाह ताला ने थोड़ा सा जो है घुमा फिरा करो और देखो अल्लाह ताला ने कैसे तख्लीक की इब्तिदा की। सुम अल्लाह युनशुन नशतल आखरा, फिर अल्लाह तबारक व ताला एक दूसरी ही उठान उठा देगा। इन्नल्लाह अला कुल्ले शैन कदीर, बेशक अल्लाह ताला हर चीज़ पर कादिर। युअज़्ज़िबु मन यशा व यरहमु मन यशा, फिर वो जिसे चाहेगा अजाब से दो चार करेगा और जिसे चाहेगा रहम कर देगा, उसका अख्तियार होगा। वइलैहि तुक़लबून, उसी की जनाह में तुम लोग पलटाए जाओगे। अवमान तुम भी मोजिजी न फिल अर्द वला फिस समा, अब तुम लोग उसे आजिज नहीं कर पाओगे ना ज़मीन में ना आसमान में। यानी जब वो तुमको पकड़ना चाहेगा तो ऐसा नहीं कि तुम भाग निकलोगे, पासपोर्ट लेकर के भाग गए, पाकिस्तान में चले गए, इंडोनेशिया चले गए, दाऊद इब्राहिम को पकड़ना चाहते पकड़ा ही नहीं आ रहा, वो ऐश कर रहा, तो पता चला 75 साल हो गया वो पकड़ा ही नहीं रहा। तो ऐसा नहीं होगा। वमान तुम भी मोजिजी न फिल अर्द वला फिस समा, तुम लोग उसे आजिज नहीं कर पाओगे ना ज़मीन में ना आसमान में। वमा लकुम मिन दूनिल्लाहि मिन वलीयिन वला नसीर, अब तुम लोगों के लिए अल्लाह के मुकाबले में न कोई हिमायती होगा न कोई मददगार होगा, कोई बचाने वाला नहीं आएगा, कोई छुड़ाने वाला नहीं आएगा, कोई सिफारिश करने के लिए नहीं आएगा, कोई तुम्हारे तरफ से बात करने की हिम्मत नहीं कर पाएगा। दुनिया में रहता ना कि लोग क्राइम करते हैं, बैक ऑफ द माइंड रहता है कि हाँ हमारे फलां से पहचान है, फलां पॉलिटिशियन है, कुछ ना कुछ करेंगे, यहाँ कुछ नहीं होगा। वल्लदीन कफरू बिआयातिल्लाहि वलिकाई, वो लोग जिन्होंने कुफ्र किया है अल्लाह के आयात के साथ और उसकी मुलाकात के साथ, उलाइक यायसू मिर रहमती, यही वो लोग हैं जो मेरी रहमत से मायूस हो गए। व उलाइक लहुम अज़ाबुन अलीम, और यही हैं जिनके लिए दर्दनाक अज़ाब है। तो ये जो है चार पांच आयतों में कुरैश वालों को मुखातब करके थोड़ा वार्न कर दिया गया कि थोड़ा सा जो है जुल्म ज़्यादती में थोड़ा सा लिमिट रखो, नहीं तो जल्दी हिसाब हो जाएगा तुम्हारा, क्योंकि जुल्म की भी एक इंतहा होती है ना, और जैसे ही क्लाइमेक्स पे पहुंचता है तो फिर वो जो है नीचे आ जाता है, अंधेरा बिल्कुल घटाटोप हो जाए तो उजाला आना शुरू हो जाता है। अब इब्राहिम अलैहिस्सलाम की बात चल रही थी तो वहीं से फिर कंटिन्यू कर गए कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम जो दावत दिए तो उनका जवाब क्या मिला कौम की तरफ से। फमा काना जवाब कौम ही, तो उनके कौम का जवाब नहीं था इल्ला अन कालू, सिवाय ये कि उन्होंने कहा उक्तलू हो, इसे कत्ल कर दो, औ हर्रिकू हो, या इसे जला दो। फ़ानजाहुल्लाहु मिनन नार, बस अल्लाह ताला ने उन्हें बचाया आग से। अब कैसे बचाया, सूरह अंबिया में हम लोग पढ़ चुके हैं। तो इन नफ़ी ज़ालिक लायातिल लिक़ौमिन युमिनून, तो बेशक इसमें बहुत बड़ी बड़ी निशानियां उस कौम के लिए जो बिलीव करना चाहे। अब इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा अपने कौम से कि ये जो तुम लोगों का गठजोड़ है, अलायंस है, और सब लोग टूट पड़ते हो, तो ये तुम्हारे देवी देवता से एक्चुअल मोहब्बत नहीं है, ये तुम्हारे आपस के मोहब्बत का ज़रिया है, इसीलिए तुम इसको ऊपर रखते हो, तुम्हारी ये मजबूरी है। वक़ाल इन्नमत तख़्तुम मिन दूनिल्लाहि अवसाना, और उन्होंने कहा कि बेशक तुम लोगों ने जो बना लिया है अल्लाह को छोड़ करके बुतों को, यानी माबूद बना लिया है, मवद्दत बैनकुम फिल हयात दुनिया, ये तुम्हारे मोहब्बत का ज़रिया है तुम्हारे आपस के दरमियान में दुनियावी ज़िंदगी में, जिसके वजह से इनको तुम हाईलाइट किए हो, इनसे एक्चुअल मोहब्बत नहीं है, अन्ना तुम्हें विश्वास है कि इनमें कुछ है, लेकिन एक बेनिफिट है कि इनको ऊपर करने से तुम लोग आपस में जुड़ जाते हो। जैसे तमाम मराठियों को जोड़ना है तो किसको करना आगे करना पड़ेगा,
पूरे इंडिया को जोड़ना है तो एक बापू तो लाना पड़ेगा ना कम से कम। तो ये जो है एक मजबूरी हो जाती है। आप देखें फ़िरका वगैरह में भी इमाम आज़म, इमाम अबू हनीफा, इमाम अहमद रज़ा अली ख़ान, एक पर्सनालिटी को आगे बढ़ाओ तो फिर जो है सब यूनिटी पैदा होगी। पर्सनालिटी गायब, यूनिटी गायब। क्योंकि नज़रिया तो सिर्फ उस वक्त तक कायम रहती है जब तक जो है ना फर्स्ट मेंबर जो जुड़ते हैं उस नज़रिए से, फिर उनके बच्चे तो फिर वो पर्सनालिटी से जुड़ जाते हैं। जमात इस्लामी क्यों अच्छी है? मौलाना मौदूदी बहुत अच्छे थे, उनका नज़रिया क्या था मुझे पता नहीं, अबू को पता था। तो फिर जो है डॉक्टर इसरार साहब हो, मौलाना मौदूदी हो, हसन बन्ना हो, फिर बाद में ये सब पर्सनालिटी जो है ना वो फिर मोहब्बत का ज़रिया बन जाएंगी। फिर कितनी भी अच्छी दावत आ जाए, नहीं नहीं हमारे अबू इनसे जुड़े थे, हम इन्हीं से जुड़ेंगे। तो ये फ़िरका परस्ती भी जो है इसी वजह से वजूद में आती है। क्योंकि आप देखें कोई भी फ़िरका बना है उस ज़माने में अच्छा रहा होगा, लेकिन बाद में जब नई दावत खुल के आती है तो वो आप सोचेंगे कि वो लोग क्यों नहीं छोड़ करके आ जाते। वो छोड़ के नहीं आ सकते, उनके शादी ब्याह हो चुके होते हैं और समधन हो चुके हो रहते हैं एक दूसरे से, कारोबार के जो है बिज़नेस पार्टनर हो जाते हैं, तब वो फिर छोड़ के नहीं आते। तो वक़ाल इन्नमत तख़्त मिन दून अल्लाह अवसान मवद्दत बैनकुम फिल हयात दुनिया सुम्मा यौम अल क़यामत यकफुरु बाज़ुकुम बिबाज़। फिर क़्यामत के दिन बाज़ बाज़ का इनकार करेंगे, अवैल अनु बाज़ुकुम बाज़ा, बल्कि एक दूसरे पर लानतान करेंगे। वमा वाकुम नार, और तुम लोगों का ठिकाना आग है। वमा लकुम मिन नासिरीन, और तुम लोगों के लिए कोई मददगार नहीं है। तो ये इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जो है कड़क अंदाज में दावत दिए, और उसके बाद जो है लेकिन रिज़ल्ट क्या आया? रिज़ल्ट कोई ईमान नहीं लाया। अब इधर देखेंगे तो आप सल्लम भी तो कुछ लोग ईमान भी ला रहे थे, रिज़ल्ट भी आ रहा था, उधर तो रिज़ल्ट भी नहीं है। रिज़ल्ट में क्या मिला? एक नौजवान सिंगल, वो भी अपना क्लोज रिलेटिव भतीजा। फ़ामन लहु लूत, तो उन पर ईमान लाया कौन? लूत, जो उनका भतीजा था। वक़ाल इन्नी मुहाजिरुन इला रब्बी, और इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा मैं हिजरत कर जा रहा हूँ अपने रब की तरफ। बताइए कितने सालों तक दावत देते रहे, एक आदमी नहीं हिला, एक भतीजा के, एक बीवी समझिए, वो तो समझिए कि घर ही की है। तो इस लिहाज से खुद बीवी या एक भतीजा, तीन आदमी हिजरत करके जा रहे हैं। तो ये अल्लाह ताला ने दिखाया सहाबा किराम को कि ये देखिए दावत के नतीजे में कभी ये भी मामला रहता है। लेकिन ड्यूटी इब्राहिम अलैहिस्सलाम की कामयाबी में एक नंबर भी कमी है, न दुनिया में न आखिरत में। तो इस लिहाज से टेंशन नहीं लीजिए कि कौन ईमान ला रहा नहीं ला रहा है, कितने साल हो गए नहीं हो गए, ये सब टेंशन नहीं लेना है। ज़िम्मेदारी सही से अदा हो गई, बस रिज़ल्ट मिल जाएगा आपको। तो इन्नहु हुवल अज़ीज़ुल हकीम, बेशक वो ज़बरदस्त है, कमाल हिकमत वाला है। तो अल्लाह ताला ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को बाद में लेकिन दिया। वहबना लहु इसहाक व याकूब, और हमने उन्हें अता किया इसहाक जैसा बेटा, याकूब जैसा पोता। व जअलना फ़ी ज़ुर्रियति नबुव्वत वल किताब, और हमने रख दिया उसकी ज़ुर्रियत में नबुव्वत को भी किताब को भी। बाद में जितने अंबिया वगैरह आए वो सब जो है उन्हीं की ज़ुर्रियत में आए, किताबें मिली तो उन्हीं को, ईसा अलैहिस्सलाम, मूसा अलैहिस्सलाम, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दाऊद अलैहिस्सलाम, सब उन्हीं के औलाद हैं। इसीलिए अबुल अंबिया, इमाम उन्नास, खलीलुल्लाह। वातैना अजरहु फिद दुनिया, और हमने उन्हें अजर दिया दुनिया में भी। वइन्नहु फिल आखिरति लमिन सालिहीन, अब बेशक वो आखिरत में तो हैं ही सालिहीन में से। आप देखिए उनके भतीजे के बारे में। वलूतन इसकाल लिकौमी, और याद करो जब लूत अलैहिस्सलाम ने कहा अपनी कौम से इन्नकुम लतातून अल्फाहिशता, बेशक तुम लोग बहुत फहश काम करते हो। मा सबककुम बिहा मिन अहदिम मिन अलआलमीन, ऐसा फहश काम करते हो कि दुनिया जहान वालों में इससे पहले किसी ने नहीं किया। होमोसेक्सुअलिटी। इन्नकुम लतातून रिजाल, क्या तुम लोग मर्दों के पास आते हो? वतक्तऊन सबील, और रास्ते को तुम काटते हो, यानी मर्दों के पास सेक्सुअल नियत से आते हो और फितरी रास्ते को काटते हो। वतातून फीनादिकुम अल-मुनकर, और सितम बाला सितम ये कि ये काम तुम लोग एलानिया मजलिस में करते हो। अब ये तो ऐसा काम है कि आदमी शौहर बीवी भी छिप के करता है, लेकिन ये लोग एलानिया करते थे। और आज देख लीजिए पूरा यूरोप जो है, यानी दुनिया में सबसे बड़ा जो है वो देखेंगे आप न्यूज़ वगैरह में कि ब्रॉड माइंड वही है जो होमोसेक्सुअल है एलजीटीबीटी वाले से। फमा कान जवाब कौम ही, लेकिन इतने बेहतरीन अंदाज में उन्होंने समझाया तीन जुमला दे करके,
کہ تم لوگ مردوں کے پاس آتے ہو اور فطری راستے کو کاٹتے ہو اور پھر اعلانیہ یہ بے شرمی والے بات کرتے ہو. لیکن ان کے قوم کا جواب کیا تھا؟ فما کان جواب قوم ہی, ان کے قوم کا جواب نہیں تھا الا ان قالوا, سوائے انہوں نے یہ کہا, ائتنا بعذاب اللہ, لے آؤ اللہ کا عذاب, ان کنت من الصادقین, اگر تم سچے ہو. بات بند کیجئے, نہیں مانیں گے تو کیا ہوگا, عذاب آئے گا, لے آئیے, بات ختم کیجئے, زیادہ جھک جھک نہیں چاہیے, اب یہ ڈھیٹ دوانا. پھر انہوں نے بھی دعا کی, قال رب انصرنی علی القوم المفسدین, اے میرے پروردگار میری مدد فرما ایک ایسی قوم کے مقابلے میں جو فاسد ہو گئی. تو آپ رہتے ہیں نا کہ جب فاسد ہو جاتا ہے, جب پوری انگلی سڑ جائے تب کہتے ہیں نا ڈاکٹر سے کہ یہ ہتھیلی کاٹ کے پھینک دیجیے تاکہ یہ پورا جسم بن جائے. تو انہوں نے بھی دعا کیا, اللہ تعالیٰ اس قوم کو ختم ہی کر دیجیے تاکہ بقیہ قوم میں یہ چھوت نہ لگے. تو ان کی دعا پوری ہو گئی, اللہ تعالیٰ نے فرشتے بھیج دیے. فرشتے بھیجے تو اس سے پہلے فرشتے کو بولے کہ تھوڑا ابراہیم علیہ السلام سے ٹچ کرتے جانا, ان کو یہ خوشخبری گڈ نیوز دے دینا, پھر جانا. تو ولما جات رسولنا ابراہیم بالبشرا, تو جب ہمارے رسول آئے ابراہیم کے پاس بشارت لے کر کے, اب اس کا ڈیٹیل جو سورہ ہود میں ہم لوگ پڑھ چکے ہیں, کیا بشارت لے کر کے آئے تھے کہ آپ کو بیٹا ہوگا. تو ان کی بیٹی بیوی جو چیخ پڑی تھی کہ یہ بوڑھے ہو گئے ہیں, میں بوڑھی ہو گئی ہوں, بانجھ ہوں, اب مجھے بیٹا ہوگا اس عمر میں, انہوں نے کہا اللہ پہ بھروسہ نہیں ہے آپ کو؟ کہا کیوں نہیں, لیکن یہ عمر, کہاں ایسا ہی ہوگا, بلکہ بیٹا کیا پوتا بھی ہوگا. تو وہ بشارت لے کر گئے. ولما جات رسلنا ابراہیم بالبشرا, تو جب ہمارے رسول یعنی فرشتے آئے ابراہیم کے پاس بشارت لے کر کے, تو وہ سمجھ گئے کہ یہ اتنی چھوٹی نیوز دینے کے لیے پانچ چھ فرشتے کیوں آئیں گے بھائی. بولے نہیں, میٹر بتائیے, ٹھیک ہے یہ بامان گئے کہ آپ یہ بشارت دیے, اصل مقصد کیا آپ لوگوں کا آنے کا؟ کچھ سیریس معاملہ ہے. ادھر نا کہ اگر آپ کے پورے گاؤں کو ہے پولیس گھیر لے یا پھر فوج گھیر لے, تو آپ کہیں گے نا بھائی یہ سی بی آئی ریڈ تو نہیں پڑا, یہ کچھ اور ہی معاملہ ہے, اتنا جو ہے 50,000 جو ہے فوج آ گئی ہے. تو یہ انہوں نے کہا کہ نہیں بتائیے کہ کس لیے آئے ہیں. قالوا انا مہلکو اہل حاضل قریہ, تو فرشتوں نے کہا کہ بے شک ہم لوگ اس بستی کو ہلاک کرنے کے لیے بھیجے گئے. ان اہلہا کانوا ظالمین, کیونکہ یہ بستی والے جو ہے وہ ظالم ہو گئے. تو انہوں نے کہا قال ان فیہا لوطا, کہا اس بستی میں تو لوط بھی ہیں, صدوم اور عمورہ کی بستی تھی جارڈن میں جو ہے, تو اس میں تو لوط بھی ہیں, تو وہ بھی مارے جائیں گے. قالوا نحن اعلم بمن فیہا, فرشتوں نے کہا ہم خوب جانتے ہیں کہ ان میں کون کون ہیں. لننجینہ, ہم انہیں بچا لیں گے, واہلہ, ان کے گھر والوں کو بھی بچا لیں گے, ٹینشن نہیں لیجیے. الا امرأتہ, سوا ان کی بیوی کے, کانت من الغابرین, وہ پیچھے رہ جانے والوں میں سے رہے گی. یعنی ان کو ان کے گھر والوں کو بول دیں گے ہجرت کر کے نکل لیجئے, آپ بیوی کو مت بتائیے, ان کو رہنے دیجئے, آپ پھر پورے بستی کو پٹک دیں گے. ولما انجات رسلنا لوتن, تو جب ہمارے قاصد پھر لوت کے پاس آئے ابراہیم علیہ السلام سے مل کر کے, اب لوط علیہ السلام کے پاس, کیونکہ ان کو بتائیں گے نا کہ آپ ہجرت کر کے نکل جائیے گھر والوں کو لے کے, سی ابہم, تو وہ ڈر گئے, وذاق ابہم ذرا, اور ان کا دل تنگ پڑنے لگا. اب اس کے ڈیٹیل کیا ہے سورہ ہود میں ہم لوگ پڑھے ہیں. وقالو, تو ان لوگوں نے کہا یعنی فرشتوں نے کہا, لا تخف ولا تحزن, آپ خوف مت کھائیے, غمگین مت ہوئیے, کچھ نہیں ہونے والا. انا منجو کا وہ لگا, بے شک ہم لوگ آپ کو بچائیں گے, آپ کے گھر والوں کو بھی بچائیں گے. الا امرأتک, سوائے آپ کی بیوی کے, کانت من الغابرین, وہ پیچھے رہ جانے والے میں سے رہے گی. انا منزلون علی اہل ہذ القریۃ رجسا من السماء, بے شک ہم لوگ نازل کرنے والے ہیں اس بستی والوں پر ایک عذاب آسمان سے, آسمان سے پتھروں کی بارش ہوگی. بما کانوا یفسقون, بسبب اس کے جو یہ فسق و فجور کرتے ہیں. یہ اتنا بڑا کرائم ہے کہ اللہ تعالیٰ برداشت نہیں کرے گا, اس پتھر مار کر کے جو ہے ڈمپ کر دیا جائے گا اس. تو آپ دیکھیں کیسا عذاب آیا ہے, پتھروں کی بارش ہوئی ہے, پھر ایک لاوا پھوٹا ہے, پھر پوری بستی کو اوپر اٹھا لے گیا, پھر اسے گرا دیا گیا ہے. وَلَقَدْ تَرَكْنَا مِنْهَا آيَةً بَيِّنَةً لِقَوْمٍ يَعْقِلُونَ, اور ہم نے چھوڑا اس بستی میں بہت بڑی بڑی نشانیں اس قوم کے لیے جو عقل سے کام لیتی ہیں.